नमस्कार, शॉर्टकट इंडिया न्यूज चैनल पर आपका स्वागत है। आज की पहली खबर, ड्रग्स मामले में एनसीबी ने दीपिका पादुकोण, श्रद्धा कपूर, सारा अली खान, रकुल प्रीत को जारी किया समन। दीपिका पादुकोण ने 3 साल पहले कोको क्लब की पार्टी में किया था ड्रग्स का इस्तेमाल। आग की तरह वायरल हो रही ये फुटेज। आज की दूसरी खबर, कृषि विधेयकों पर मचे सियासी घमासान के बीच राष्ट्रपति से मिले विपक्षी दल। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से बिलों को मंजूरी न देने उन्हें वापस भेजे जाने की मांग की। आज की तीसरी खबर, नेपाली जमीन पर चीन के कब्जे का जोरदार विरोध। गो बैक चाइना के लगे नारे। आज की चौथी खबर, एम्प्लॉय के लिए बुरी खबर, कर्मचारियों की छटनी और कंपनी बंद करना आसान। संसद ने 3 ऐसे श्रम सुधार विधेयकों को दी मंजूरी। सरकार अब हायर और फायर नीतियों पर काम करेगी, जिससे एम्प्लॉय के जॉब सिक्योरिटी पर पड़ेगा असर। आज की पांचवी खबर, भारतीय सेना के पराक्रम से खौफ में है चीन। लद्दाख पर तैनाती हुई तो रोने लगे चीनी सैनिक। देखे वीडियो में रोते हुए चीनियों को। आज की छठी खबर, तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगान ने फिर की कश्मीर की बात। भारत ने जताई आपत्ति, पाकिस्तान ने की सराहना। The Kashmir conflict, which is also key to the stability and peace of South Asia, is still a burning issue. Steps taken following the abolition of the special status of Jammu Kashmir further complicated the problem. We are in favor of solving this issue through dialogue, within the framework of the United Nations resolutions, and especially in line with the expectations of the people of Kashmir. Distinguished delegates. आज की सातवीं खबर, दुनिया के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में पीएम मोदी। हालांकि टाइम मैगजीन पत्रिका ने मुस्लिमों के प्रति बीजेपी सरकार की नीतियों की कड़ी आलोचना। आज की 8वीं खबर, एक्टर रूपा दत्ता ने अनुराग कश्यप पर आरोप लगाते हुए किसी और से बातचीत के स्क्रीनशॉट दिखाए। आज की 9वीं खबर, डीआरडीओ के अर्जुन ने दागी लेजर गाइडेड एंटी टैंक मिसाइल। 3 किलोमीटर दूर टारगेट के उड़े पर खच्चे। आज की 10वीं खबर, यूएन में चीन पर बरसे ट्रंप। कोरोना संक्रमण के लिए ठहरा जिम्मेदार, बोले डब्ल्यूएचओ पर भी चीन का कब्जा। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। As we pursue this bright future, we must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave China and infect the world. China condemned my travel ban on their country, even as they canceled domestic flights and locked citizens in their homes. The Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission. Later, they falsely said people without symptoms would not spread the disease. The United Nations must hold China accountable for their actions.